हेलो नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल डेली रोज़गार न्यूज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको रेलवे की सरकारी भर्ती के बारे में जानकारी देंगे। दोस्तों ये हम उस भर्ती का मतलब उस जॉब का ये ऑफिशियल लिंक है। दोस्तों आप इसको क्लियरली अच्छे से पढ़ लीजिए, मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ दोस्तों। और यह है लिंक, आपको ऑफिशियल लिंक आपको हमारे यूट्यूब चैनल के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। दोस्तों इसको अच्छे से रीड करें। चलो अब हम अपनी वेबसाइट पे चलते हैं और देखते हैं इस जॉब को कैसे अप्लाई करना है और इसमें क्या क्या वैकेंसी है। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। हम अपनी वेबसाइट रोज़गार हाइफन पोर्टल डॉट कॉम में जाते हैं और उसके अंदर नॉर्थन रेलवे जॉब अप्लाई ऑफलाइन 409 पोस्ट पे इस पर क्लिक करते हैं। दोस्तों ये अब हमारी ये पूरी वैकेंसी खुल जाएगी, ये वाली जॉब रेलवे की खुल जाएगी। दोस्तों रेलवे में निकली है बम्पर भर्तियाँ दोस्तों, आप क्या कहते हैं, और इसके अंदर 409 पोस्ट निकली हैं। दोस्तों आप जल्द ही इसको अप्लाई करें। अब हम आपको क्लियरली डिस्क्रिप्शन इसका जॉब का बताते हैं। दोस्तों नॉर्थन रेलवे जॉब रिक्रूटमेंट 2018, दोस्तों इसके अंदर ये नॉर्थन रेलवे में जॉब निकली है और इसके अंदर 409 पोस्ट हैं। पोस्ट नेम है स्टेशन मास्टर, पॉइंट्समैन, क्लर्क, स्टेशन सुपरिटेंडेंट। ठीक है दोस्तों, इसकी लास्ट डेट है 14 मई। दोस्तों आप इसको ऑफिशियल वेबसाइट www.nr.indianrailway.gov.in से भी अप्लाई कर सकते हैं और हमारी वेबसाइट www.rozgar-portal.com पे। चलो दोस्तों अब हम इसको स्टार्ट करते हैं अपनी वेबसाइट को। ऑर्गेनाइजेशन, डिपार्टमेंट नेम नॉर्थन रेलवे, ठीक है दोस्तों। और अब पोस्ट डिस्क्रिप्शन, नेम एंड टोटल नंबर ऑफ पोस्ट 409 एंड स्टेशन सुपरिटेंडेंट 32 पोस्ट, स्टेशन मास्टर 120 पोस्ट, ट्रेन क्लर्क 28 पोस्ट, पॉइंट्समैन 187 पोस्ट एंड स्टटिंग, ये मास्टर की पोस्ट है, ये 42 पोस्ट। ठीक है दोस्तों, और इसकी क्लोजिंग डेट है 14 मई और इसको अप्लाई कर सकते हैं जो अब रिक्वायर्ड क्वालिफ़िकेशन में जाके हमारी वेबसाइट पे पढ़ लीजिए। स्टेशन मास्टर, ग्रेड, ट्रेन क्लर्क, पॉइंट, ये सब मस्ट बी रिटायर्ड रेलवे एम्प्लॉय होना चाहिए। रेलवे एम्प्लॉय, अब उस टाइम पे रेलवे की आपकी जो 10-12 पास पे भी लगी हो तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। आप रिटायर्ड हो रेलवे से तो आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब इसका पे स्केल आपको बता देता हूँ दोस्तों। इसकी पे स्केल है 9300 से लेकर 34,800 विद ग्रेड पे है 4600 और 4200 फर्स्ट पोस्ट 1 एंड 2 के लिए, और पोस्ट 3 एंड 4 के लिए दिया है ग्रेड पे 2400 1900 और इसकी सैलरी है 20,200। ठीक है दोस्तों, और इसकी एज लिमिटेशन दे रखी है 62 साल तक इसकी मैक्सिमम एज होनी चाहिए इस जॉब को अप्लाई करने के लिए। बाकी दोस्तों आप इसको पढ़ सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस है, राइटन टेस्ट एंड इंटरव्यू, और आप ये हमारे प्रोसेस टू अप्लाई में पॉइंट्स जैसे जैसे लिखे हैं इसके अकॉर्डिंग आप इस जॉब को भी अप्लाई कर सकते हैं। और एड्रेस ये है, इस एड्रेस पे आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भेजना है आपको, द डिवीज़न रेलवे मैनेजर नॉर्थन रेलवे फिरोजपुर। और इसकी लास्ट डेट दोस्तों है 14/5/2018। इसके दोनों लिंक ऑफिशियल डिटेल नोटिफिकेशन एडवर्टीजमेंट अप्लाई नाउ, यहाँ से आप ऑफिशियल डिटेल एडवर्टीजमेंट पढ़ सकते हैं, नोटिफिकेशन और अप्लाई जो भी है ऑनलाइन ऑफलाइन आप फॉर्म यहाँ से भी देख सकते हैं। और हमारी वेबसाइट रोज़गार पोर्टल पे आके आप मेन वेबसाइट में भी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और आज हमारे द्वारा से आप धन्यवाद दोस्तों। जल्द हमारे चैनल डेली रोज़गार न्यूज़ पर आएँ और चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, और बेल आइकन पे क्लिक करना न भूलें दोस्तों। इससे आपको डेली अपडेट के बारे में, हमारे चैनल के बारे में पता चलने लग जाएगा।